ओम शांति। अव्यक्त मास में चलो हम सभी मधुबन चारों धाम की यात्रा करने। मधुबन के हर एक शहर से आवाज आ रही है। मधुबन के हर एक शहर से आवाज आ रही है। दिल के सहारे बाबा, दिल के सहारे बाबा, तेरी याद आ रही है। मधुबन के हर एक से मधुबन में बाबा की कुटिया वो कौन बुलाया। कुटिया की ओर जाए वो फूल और लताए। कुटिया की ओर जाए वो फूल और लताए। बड़े करके राह रोके कुछ मंद मंद गाए। बड़े करके राह रोके कुछ मंद मंद गाए। वो प्राण प्यारे बाबा, ओ प्राण प्यारे बाबा, तेरी याद आ रही है। मधुबन के हर एक से मधुबन में बाबा के कमरे में कैसे बाबा लेटा है तखत पर। हाथों से सिर टिकाए लेटा हुआ फरिश्ता। हाथों से सिर टिकाए लेटा हुआ फरिश्ता। कमरे में देख अब भी दिल में कहा हिस्सा। कमरे में देख अब भी दिल में कहा हिस्सा। आँखों के तारे बाबा, आँखों के तारे बाबा, तेरी याद आ रही है। मधुबन के हर एक से मधुबन की वो ठंडी ठंडी हवाएं हिस्ट्री हॉल की तरफ चले, संदली से होते हुए शांति स्तंभ की तरफ। संदली पवन चली जो संदली से होके गुजरी। संदली पवन चली जो संदली से
होके गुजरी, वो शांति स्तंभ छूकर सारे जहां में बिखरी, वो शांति स्तंभ छूकर सारे जहां में बिखरी। मिल जा हमारे बाबा, दिल